हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप लोग। मैं ऐसा करता हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे दोस्तों। तो चलिए फिर से हम आपको फनी रील्स पर हंसाते हैं दोस्तों। उप्स, सॉरी। तुम्हारा एटीट्यूड मेरी जूती के नीचे आ गया। आइए देखते हैं। काली भूत ना तेरी माँ की रात का महीना चल रहा है और काली मैया के दर्शन भी हो गया। यार दर्शन तो हो गया काली मैया के। ये काली मैया तो हाथ उठाएंगे और प्रेम से बोलेंगे काली मैया की जय। काली मैया तो हंस लियो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार। तब तक के लिए बाय बाय, हम मिलते हैं अगले वीडियो।